जय माता की, जय गुरुदेव। मित्रों, आज का विषय हमारा रहेगा कि बटुक भैरवनाथ की साधना। वैसे तो साधनाएं बहुत प्रकार की होती हैं। तंत्र शास्त्र में बहुत सारी साधनाएं हैं, जैसे शांति कर्म, वशीकरण, स्तंभन, विद्वेषण, उच्चाटन, मारण आदि प्रकार की ये तांत्रिक क्रियाएं और तांत्रिक साधनाएं हैं। परंतु मुख्य साधना जो घरों में गृहस्थी करते हैं वह सात्विक साधना ही करना चाहिए। और उसके लिए हमें, क्योंकि यह हमें काल से और अकाल मृत्यु से बचाकर सुख, शांति, समृद्धि और व्यापार और धन प्रदान करने वाली साधना है। बड़ी ही सरल साधना है, इसे प्रत्येक व्यक्ति कर सकता है। और उसे करने के लिए आपको सर्वप्रथम किसी भी मंगलवार से, अगर मंगलवार अष्टमी को पड़ता है तो अति उत्तम है। 11 माला प्रतिदिन के हिसाब से 21 दिन तक करना है। और इतने सरल भाव में करना है कि आप बटुक भैरवनाथ की आप फोटो ले आएं या कोई मूर्ति ले आएं, आप उसे घर में अपने लाल कपड़े पर स्थापित कर लें, जहाँ भी आपका पूजा स्थल है। और वहाँ पर अगर बटुकनाथ भैरव जी का कोई यंत्र मिल जाए तो आप उस यंत्र को भी वहीं स्थापित करें उनके सामने। फिर उनके लिए लाल पुष्प और जो भी पुष्प और मिलते हैं वह पुष्प उनको अर्पित करें, मिठाई अर्पित करें, धूप, दीप, नैवेद्य चढ़ाकर उनका पूजन करें। पूजन करने के बाद आपको उनकी जाप की क्रिया शुरू करनी है। आप जब जाप करेंगे तो उस स्थान पर बैठेंगे तो आपका मुख दक्षिण दिशा की तरफ रहना चाहिए। इसका मंत्र हम यहाँ आगे बताएंगे, पहले क्रिया सुन लीजिए सावधानी पूर्वक। क्या क्या नियम हैं वह भी हम यहाँ बता रहे हैं। तो दक्षिण दिशा में इनका वास माना जाता है और आप उस तरह दक्षिण दिशा में मुख करके यह जाप 11 माला का निरंतर 21 दिन तक आपको करना है। यह भैरवनाथ जी साधक को वह सब सुख प्रदान करते हैं जो एक गृहस्थी को चाहिए। और ऐसे ऐसे समय पर अकाल मृत्यु से साधक को बचाते हैं। और समय समय पर ऐसा महसूस होता है कि जैसे मेरे साथ कोई चल रहा है। परंतु आपको भयभीत न होकर, निडर होकर यह साधना करना है। यह आपके भले के लिए है। यह शिवपुत्र पार्वती पुत्र हैं और उन्होंने किसी कारणवश इनका जन्म किया था, क्योंकि इनकी ज़रूरत बहुत अधिक पड़ी थी। यह काल के भी महाकाल हैं, इसलिए यह काल भैरव से भी पूजे जाते हैं। इनके 64 रूप हैं, जिनमें से हमारे घरों में या गृहस्थी को जो पूजना है या साधना करना है तो बटुक भैरवनाथ की ही साधना करनी चाहिए। इसी से उस गृहस्थी का उद्धार, कल्याण और सभी परेशानियां मिट जाती हैं। ज़्यादातर लोग तंत्र क्रियाओं की तरफ भागते हैं। तंत्र क्रियाओं की तरफ व्यक्ति को नहीं भागना चाहिए, सात्विक क्रियाएं करना चाहिए। इसलिए आप इस क्रिया को इस तरह करेंगे। साधना क्या रखना है, आपको नियम क्या रखने हैं, यह आप सुन लीजिए। एक तो आप सात्विक भोजन करें, दूसरा नियम से साधना करें, तीसरा जब भी आप साधनारत रहें तो आप बिल्कुल ब्रह्मचर्य से रहें, किसी के सामने झूठ ना बोलें और जो भी क्रियाएं आप कर रहे हैं बिल्कुल भी क्रोध या आवेश में आकर ना करें। किसी को उल्टा सीधा गलत शब्दों का प्रयोग ना करें, क्योंकि ऐसा करने से आपकी साधना पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है और आपकी साधना में व्यवधान हो सकता है। इसलिए इस क्रिया को आप करने से बटुक भैरवनाथ को सिद्ध कर लेंगे तो आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण होंगी।
इतना कार्य आपको यह डेली करते हुए जाप करना है। अब शुरू में जिस दिन आप भैरवनाथ जी के सामने यह क्रिया करेंगे पहले दिन, तब आपको संकल्प लेना है। संकल्प किस बात का लेना है? यदि आपकी कोई मनोवांछित या कोई मनोकामना ऐसी है जिसके लिए आप बटुक भैरवनाथ की साधना कर रहे हैं, तो उसके लिए आप हाथ में जल लेकर और संकल्प लेकर वह साधना करें और भैरवनाथ जी से क्षमा प्रार्थना करते हुए कहें कि प्रभु, मेरी यह कामना है, आप इसे पूर्ण करें। और मैं आपका यह एक तरह से साधना विधि बताकर करें कि मैं इसे साधना कर रहा हूँ और 11 दिन साधना, 11 माला रोज करके 21 दिन तक मैं साधना आपकी यथावत करता रहूँगा। आप मेरे ऊपर कृपा बनाए रखें। इस प्रकार का संकल्प लेकर आपको बटुक भैरवनाथ की साधना करना है, तभी आपको उचित फल प्राप्त होगा। अब इसमें जो आपको सावधानियां रखनी हैं जो पूजा में, वह हम यहाँ आपको बता दे रहे हैं। यदि आप भैरव साधना किसी मनोकामना के लिए कर रहे हैं तो अपनी मनोकामना का संकल्प बोलें, फिर साधना शुरू करें। यह साधना दक्षिण दिशा में मुख करके ही की जाती है। रुद्राक्ष या हकीक की माला से मंत्र जप किया जाता है। भैरव को अर्पित नैवेद्य को पूजा के बाद उसी स्थान पर ग्रहण कर लेना चाहिए। भैरव की पूजा में दैनिक नैवेद्य दिनों के अनुसार किया जाता है। जैसे रविवार को चावल दूध की खीर, सोमवार को मोतीचूर के लड्डू, मंगलवार को घी गुड़ अथवा गुड़ से बनी लपसी या लड्डू, बुधवार को दही बूरा, गुरुवार को बेसन के लड्डू, शुक्रवार को भुने हुए चने, शनिवार को तले हुए पापड़, उड़द के पकोड़े या जलेबी का भोग लगाया जाता है। इस प्रकार की भोग सामग्री से बटुक भैरवनाथ जी अति प्रसन्न होकर साधक को अति उत्तम फल प्रदान करते हैं और शीघ्र प्रसन्न होकर साधना सफल हो जाती है। भैरव जी का यह मंत्र है जो आपको रोज 11 माला जाप करना है। इस साधना से बटुक भैरव प्रसन्न होकर सदा साधक के साथ रहते हैं और उसे सुरक्षा प्रदान करते हैं, अकाल मौत से बचाते हैं। ऐसे साधक को कभी धन की कमी नहीं रहती और वह सुखपूर्वक वैभवयुक्त जीवन यापन करता है। जो साधक बटुक भैरव की निरंतर साधना करता है तो भैरव बीच में उसको रूप के दर्शन देकर उसे कुछ सिद्धियां प्रदान करते हैं, जिसके माध्यम से साधक लोगों का भला करता है। यानी अपने भला करने के साथ साथ वह साधक दूसरों का भी भला कर सकता है यदि भैरवनाथ सिद्ध कर लेता है तो। और भैरवनाथ को उनकी मनचाही वस्तु प्रदान करने से भैरवनाथ अवश्य ही सिद्ध हो जाते हैं। इसलिए आप उचित मार्गदर्शन लेकर यह साधना करें। अति उत्तम साधना है, गृहस्थी को यही साधना करना चाहिए।